तोता और उसका बच्चा जंगल में सोना खोजते खोजते एक चमकती हुई गोल्डन नाव पा लेते हैं। दोनों मिलकर उस नाव को सजाते हैं और नदी में लोगों को घुमाने लगते हैं। हर रोज खूब पैसे कमाते हैं। एक दिन रात में लाल तोता चुपके से नाव ले जाकर छुपा देता है। सुबह तोता देखता है तो नदी खाली। वो तुरंत पुलिस बुलाता है। पुलिस अपनी तेज जेट स्कूटर से लाल तोता को पकड़ लेती है और गोल्डन नाव लौटा देती है। तोता और बच्चा फिर मस्ती से गाना गाते हुए नाव चलाने लगते हैं। तोता के लिए लाइक सब्सक्राइब करें